हेलो दोस्तों, आप लोग भी इस तरह का गैजेट बनाना चाहते हैं? देखिए, इसका साउंड भी रहता है। बांस ले लेना सूखा वाला, उसमें छेदा भी होना चाहिए, काट लेना है हिसाब से। देखते रहिए, आप लोग समझ जाएंगे। वीडियो का क्वालिटी लो है, पर जिस चीज़ को बना रहे हैं ना हम, इस पर ध्यान दीजिएगा। वीडियो छोड़िए, उसको समझिए कैसे बना रहे हैं। पहले पिताजी का मोबाइल से बना रहा था, अब नहीं है। कटिंग हो गया इसका, देख सकते हैं, छेदा भी है, सेम है। उस हिसाब से काटना है कि कम से कम 6 mm जैसे सीधा कर लेते हैं। इसमें फुटूस होता है ना, फुटूस से बचता है, बारूद के जैसे, हल्का बारूद जैसे बचपन में खेला करते हैं ना, ऐसे फुटूस। आप लोग क्या बोलते हैं पता नहीं, आप देखते रहिए, हम दिखाते हैं आपको फुटूस हम लोग क्या बोलते हैं। देखिए, हो गया कंप्लीट। आप एक तो धैनी भी लेना है, देखिए ताज़ा वाला धैनी, मतलब बाम्बू का ही है, सेम बाम्बू ले लेना है, उसमें सेम बात है। और इसका जो है ना, हल्का काम करिएगा 10 mm जैसे, ताकि गोली जो है ना फुटूस, उसको बाहर ना फेंके। ये हवा का प्रेशर से जाएगा गोली। एक तो पहले घुसा लेना है, उसके बाद एक तो फिर से घुसाओगे ना, तो दोनों का प्रेशर बनेगा। हो गया इसका कंप्लीट, देख सकते हैं। थोड़ा सा साफ कर लेते हैं। देखिए, हो गया। अब फुटूस खोज लेना है कहीं से भी, बहुत है। देखिए, इस तरह का हम लोग फुटूस बोलते हैं, फुटूस भी बोलते हैं, फुटूस। देखिए, वही सेम छेद है ना बाम्बू का, उस हिसाब का डालना है। थोड़ा सा टाइट प्रेशर बनेगा। इसको पहले घुसा लेना है, उसके बाद फिर दूसरा वाला जब घुसाओगे ना, तब अच्छा लगेगा। देखा, और प्रेशर भी जा रहा है, ये खिलौने जैसे है, आवाज़ भी करता है, और डंडा जो है ना निकालते समय भी बचता है, टूक करके बज रहा है ना। यही है बचपन का खेल। आप लोग सपोर्ट कीजिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और भी गैजेट बनाते रहेंगे। अभी इसमें शॉर्ट करेंगे, कैसे बजता है, उसका भी बजेगा और इसका भी। पानी भी हिला दे रहा है। तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और सपोर्ट करिए, ऐसे ही कुछ बनाते रहेंगे। यहीं पर एंड करते हैं, चलिए।